हेलो दोस्तों, ये है जंगल बहुत बड़ा। इसमें बहुत सारे टॉयज छुपे हुए हैं, तो हम अभी जाके ढूंढेंगे। यहाँ पे ढूंढते हैं। वाह दोस्तों, हमको पहले ही मिल चुका है एक हेलीकॉप्टर। ये देखो, आप देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों, जो कि एक पेड़ पे टंगा हुआ है। वाह दोस्तों, इतना प्यारा लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, वाह। इसको हम इसमें रख लेते हैं और आगे ढूंढते हैं। वाह दोस्तों, हमको दो दो टॉयस दिख चुका है। ये देखिए दोस्तों, एक और मिल चुकी है हमें लग्जरीज बस, जो कि छोटा है। ये देखिए, मिनी लग्जरी बस। वाह दोस्तों, कितना अमेजिंग। देखिए दोस्तों, और एक जीसीबी भी हमको मिल चुका है। ये देखिए, वो भी टमाटर के खेत में टमाटर भरता हुआ है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इसको भी हम अभी साइड में रख लेते हैं और आगे देखते हैं। वाह दोस्तों, एक और एलिफेंट मिल चुका है हमें। ये देखिए, काफ़ी अमेजिंग सा। वाह, और यहाँ पे भी हमें कुछ दिख रहा है दोस्तों, इस पेड़ के नीचे। ये देखिए दोस्तों, एक और लग्जरी बस मिल चुका है हमें। ये देखिए, बस मिल चुका है। वाह, कितना बढ़िया सा। ये देखिए दोस्तों, उसको भी हम अभी रख लेते हैं और आगे ढूंढते हैं। वाह दोस्तों, ये क्या है? एक और हमें मिल चुका है पेड़ के बीच में छुपा हुआ टॉय से। वाह दोस्तों, ये देखिए, सुपर मोस्टर कार। ये देखिए दोस्तों, वाह दोस्तों, इसको भी हम रख लेते हैं और आगे। वाह दोस्तों, एक और हमें पुलिस कार मिल चुकी है। ये देखिए दोस्तों, वाह अमेजिंग। ये देखिए दोस्तों, वाह दोस्तों, एक और हमें मिल चुका है एनिमल मिल चुका है। ये देखिए दोस्तों, जो कि शेर है। और भी हमें एक एनिमल मिल चुका है, जो कि एक काव है। काव, ये देखिए, इसको भी हम साइड में रख लेते हैं दोस्तों। ये देखिए, वाह, यहाँ पे भी हमें कुछ दिख रहा है दोस्तों। वाह, एक एलिफेंट। ये देखिए दोस्तों, कितना प्यारा सा एक एलिफेंट हमें मिल चुका है। वाह, देखिए, अमेजिंग सा। इसको हम साइड में रख लेते हैं और हमें भी यहाँ पे भी कुछ दिख रहा है दोस्तों। वाह दोस्तों, एक और भेड़ मिल चुका है या बकरी, कुछ समझ नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत ही बढ़िया। ये देखिए दोस्तों, हिरन मिल चुका है। ये देखिए दोस्तों, वाह। और भी हमें कुछ दिख रहा है। वाह दोस्तों, हमें एक और जिराफ मिल चुका है, सॉरी जीब्रा मिल चुका है। ये देखिए दोस्तों, वाह, वाइट कलर का जीब्रा। वाह अमेजिंग दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमको आज क्या क्या मिला इस जंगल से। ये देखिए दोस्तों, एक पुलिस कार, एक मास्टर कार और एक जीसीबी। वाह, और एक लग्जरी बस और एक सबसे बेस्ट एक हेलीकॉप्टर। ये देखिए दोस्तों, वाह अमेजिंग। ये देखिए दोस्तों, और मिल चुका है एक एलिफेंट। ये देखिए, और एक और बस मिल चुकी है और बहुत सारे। ये रहा कैमल दोस्तों। वाह, और एक काव भी मिल चुका है। ये देखिए दोस्तों, वाह, आज तो बहुत सारा हमको टॉयस मिल चुका है। ये देखिए, शेर और एक हिरन। वाह, और एक ज़ेब्रा। वाह दोस्तों, ये देखिए, काफ़ी बढ़िया सा हमको आज टॉय मिल चुके हैं दोस्तों। तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी कर देना दोस्तों। थैंक यू। मिलते हैं इसी और एक नए कंटेंट के साथ।